नमस्कार दर्शक बंधुओं, मैं दीपक होलीवाल। आप देख रहे हो लंग लबर चैनल। उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक ठाक हो गए, अपनी फैमिली का खूब अच्छे से ख्याल भी रख रहे हो और हमने वर्ष का। तो भाई एक बार फिर मैंने एंट्री मार चुका हूँ अपनी कॉलोनी में। आप देख रहे होगे गाइस, मेरे बर्ड्स भी काफ़ी एक्टिव हैं, हेल्थी हो रहे हैं और मीटिंग के लिए एग्रेसिव भी हो रहे हैं। मीटिंग करने के लिए जो मेल फीमेल है, अब ये अडल्ट हो रहे हैं गाइस। कुछ पेयर इनमें मैंने बताया था कि आपको कि पट्टे लाए, अब ये फरवरी तक ज़रूरी एग देंगे गाइस। तो ये इस टाइम मीटिंग भी करते हैं थोड़ी बहुत और एक दूसरे को ये फूड वगैरह भी देते हैं, जिसे इससे ये पता लगता है कि ये मीटिंग करेंगे ज़रूर। और देखो गाइस, ऐसे में भाई इनकी जो मटकियाँ टंगी थी वो मैंने इनमें नेक्स्टी मटेरियल डाला नहीं था। मैंने इसलिए नहीं डाला था क्योंकि यार ये पेयर पक्के लगे नहीं थे और पट्टे थे कुछ, तो इन्हें मीटिंग तो कर नहीं सकते पट्टे। तो अब ये अडल्ट हो रहे हैं, ये बहुत ही ज़रूरी होता है। जो कि मटकियाँ होते हैं ना, नेक्स्टी मटेरियल आप देख रहे हो कि नेक्स्टी मटेरियल घास की भूसी होती है, वो है ये जो गेहूँ वगैरह या जो होती है उसकी ये भूसी होती है। तो मैं भाई यही शेयर करने वाला हूँ कि आपको ये कैसे इसके अंदर डाल लेनी है। तो भाई मैंने ये इसमें मटकी में डाली है, ये देखो, और काफ़ी अंदर तक दबा दिए गाइस। ये सारी ऐसे ही दबा लेनी है ताकि इस पर अच्छा स्पेस बन जाए। और खुद ही भाई हम नेक्स्ट मटेरियल इसलिए डालते हैं क्योंकि जो बर्ड्स होता है वो खुद ही इतनी सारा नेक्स्ट मटेरियल ला नहीं सकता। वो लाएगा तो इतना यार टाइम ही बीत जाएगा। तो भाई जो नेचुरल होता है, बाहर के जो बर्ड्स होते हैं उनका चल जाता है, मगर जो हम इनको ब्रीडिंग कराते हैं तो भाई हमें ये खुद ही रेडी करना पड़ता है ताकि ये ब्रीडिंग ही जल्दी कर सके। दिखाता हूँ गाइस आपको मैं ये मटकी टांग के कैसे टांगनी है। तो भाई देखो, ये टांग दी मैंने मटकी, और इसमें भी पहले से है नेक्स्ट मटेरियल। बाकी एक यहाँ पे टांगनी है जो कि मैं ये टांग के दिखाता हूँ गाइस। भाई टांग दिया मैंने मटकी, बाकी ये मटकी रह गई है। इसको भी ऐसे नेक्स्ट मटेरियल डाल के काफ़ी स्पेस कर लेना है। ये भी डाल दी भाई मटकी। बाकी इसमें एक नेक्स्ट मटेरियल करना है तो उसको इसमें डाल दो भाई और गुलाई कर दो हाथ से एकदम ऐसे। ऐसा स्टेप ज़रूरी है भाई, अगर हमको खाली मटके देंगे तो ये एग नहीं देंगे, दे भी देंगे तो फर्टाइल नहीं होंगे गाइस। जो मटकी होती है ठंडी हो जाती है, नीचे से ठंडापन मिलेगा तो एग को वो एग फर्टाइल नहीं हो पाएंगे गाइस। बाकी को भी एडजस्टमेंट कर लेंगे कैसे करना होगा। तो भाई ये मटकी भी टंग चुकी है।
बताना भाई कमेंट में कैसे लगा ये आइडिया ब्रीडिंग का। और यार जो मेरी वीडियो को देखता है भाई वो मेरी वीडियो को शेयर कीजिए फ्रेंडों में, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और बेल आइकन का जो टिक है वो भी प्रेस कीजिए ताकि मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके गाइस। लाइक भी कीजिए गाइस। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।